हेलो फ्रेंड्स, किरण टेक एंड टेस्ट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मेरे वीडियो के नीचे दिए रेड बटन सब्सक्राइब को दबाएं, साथ ही बेल आइकन को भी। फ्रेंड्स, सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है, इसलिए सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें और लाइक बटन को भी हिट करें। आइए फ्रेंड्स, आज हम माइक्रोवेव में बॉयल करेंगे कॉर्न, मक्की जिसे कहा जाता है, जो कि खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। बरसात का मौसम शुरू हो रहा है और कई जगह पर इन दिनों में मक्की आनी शुरू हो जाती है। तो इसे हम बॉयल करेंगे माइक्रोवेव में। वैसे तो आप इसे कुकर में भी बॉयल कर सकते हैं, लेकिन माइक्रोवेव में आपको जस्ट इसे कुछ भी नहीं करना है। मार्केट से लाइए और इसे माइक्रोवेव में रखिए। 4 मिनट का 3 से 4 मिनट का समय टाइम सेट कीजिए और आपकी मक्की बॉयल हो जाएगी। देखिए, ये मैंने 3 ली हैं, 3 कॉर्न लिए हैं। इसमें ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ है। ये जो हम परचेजिंग करते हैं तो काट के दिखाया जाता है कि कच्ची है या पक्की। आप इसको बिल्कुल बंद जो है इसके कवर है उसके साथ भी रख सकते हैं। इसी तरह से जैसे ही आप मार्केट से लाते हैं बिल्कुल उसी तरह से आप इसको उसी फॉर्म में माइक्रोवेव में रख दीजिए और माइक्रो मोड पर 3 मिनट का टाइमर सेट कर दीजिए। अगर मक्की आपकी थोड़ी सी पकी हुई है तो आप 4 मिनट का समय लगा सकते हैं। और लीजिए, 3 मिनट के बाद आपके कॉर्न बॉयल होकर रेडी हैं। और ये बॉयल होने के बाद छीलने भी बहुत इजी हो जाते हैं। हम इस तरह से इसके छिलके देखिए निकाल लेंगे बहुत आसानी से। ये थोड़ा सा गर्म होते हैं, थोड़ा ध्यान रखें हाथ ना जल जाए। आप चाहें तो किसी कपड़े का ग्लव्स का यूज़ कर सकते हैं। छीलने के बाद आप इसके पीछे से जो डंठल है उसको आप तोड़ दीजिए। चाहे तो आप इसका ऊपर वाला हिस्सा जो है उसको आप नाइफ से काट सकते हैं और भी आसानी से छिल जाएगा। इसके ऊपर जो बाल हैं इन सबको आप पूरी तरह से हटा दीजिए। मक्की को बॉयल करने के बाद आप कई तरीके से खा सकते हैं। इसके ऊपर नींबू, नमक, काली मिर्च लगाएं या फिर सॉस लगा सकते हैं। आप चिली सॉस लगा सकते हैं, टमाटो सॉस लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो उस तरह से आप इसको खा सकते हैं। या फिर आप इसके जो सारे दाने हैं इनको अलग कर लीजिए, निकाल लीजिए और इसको आप थोड़ा सा स्पाइसी बनाकर कुछ स्पाइसेस ऐड करके, सॉस ऐड करके उस तरह से भी आप इसको चाट बनाकर भी इसकी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देखिए हमारी जो कॉर्न है, मक्की है, उबल चुकी है। हम इसको साफ़ करके दूसरी प्लेट में रख लेते हैं। मैं आपको इसका दिखा देती हूँ। इनका देखिए, आप थोड़ा सा मक्की को उबालने के बाद इसका जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो जाता है, लाइटली थोड़ा ट्रांसपेरेंट सा लगने लगता है। तो ये आपको इसकी पहचान हो जाएगी कि बॉयल हो चुकी है और खाने में भी पता चल जाता है। तो फ्रेंड्स, रेडी है। हम इसको थोड़ा सा टमाटो सॉस के साथ गार्निश कर लेते हैं। चाहे तो आप इसके ऊपर लेमन और काली मिर्च, काला नमक डालें। जैसे भी आपको पसंद हो आप इस तरह से इसको सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कॉर्न उबालना बहुत ही ईजी है। माइक्रोवेव में माइक्रो मोड पर 3 से 4 मिनट का टाइमर सेट करें और विद कवर जो इसके छिलके होते हैं ऊपर उसके साथ ही आप इसको माइक्रोवेव में रख दें, बहुत आसानी से उबल जाएंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोज़।